ठाण्यातल्या एक एक एका तरुणीनं पाकिस्तानात जाऊन लग्न केल्याची एक धक्कादायक घटना समोर आली आहे सोशल मीडियावर झालेल्या ओळखीनंतर ठाण्यात राहणाऱ्या या मुलीनं थेट पाकिस्तान गाठलं होतं आणि तिथे एका मुलीशी लग्न केलं होतं तिथे एका मुलाशी लग्न केलं सीमा हैदर प्रकरणासारखंच प्रकरण पुन्हा एकदा समोर आलं फेसबुकवर झालेल्या ओळखीनंतर ठाण्यातल्या एका तरुणीनं ठाणे ते पाकिस्तान असा प्रवास करत पाकि पाकिस्तान पाकिस्तानमधल्या एबोटाबाद इथे जाऊन इथे एका तरुणाशी लग्न केलं पाकिस्तानात रावळपिंडी इथे ती काही महिने राहिली आणि सतरा जुलैला ही तरुणी पुन्हा एकदा भारतात परतल्याचं कळतंय याबद्दल माहिती मिळताच ठाणे पोलीस हे तातडीनं या तरुणीच्या इथे पोहोचले आणि आता तिची चौकशी सुरू झाली आहे ठाण्यातल्या लोकमान्य नगर इथली एक महिला आहे ही महिला सोशल मीडियावर झालेली मैत्री आणि त्या मैत्रीनंतर पुढे लग्न करण्यासाठी पाकिस्तानला गेली होती आणि पाकिस्तानहून पुन्हा परत आलेली आहे नेमकी ही कशी ओळख झाली काय ओळख झाली या महिलेची पोलिसांनी चौकशी सुरू केलेली आहे तिचे डॉक्युमेंट जे आहे ते व्हेरीफाय केली जात आहेत आपल्यासोबत आहे ती आपका नाम जो आहे नगमा नूर मकसूद अली उर्फ सनम खान परिचय बताई मेरा पुरा नाम हे नगमा नूर मकसूद अली बस इतना ही है उसके बाद सन दो में मैंने अपना नाम चेंज किया था सनम खान डाला था मुझे नाम पसंद नहीं था नगमन इसके लिए मैंने सनम खान डाला था आपकी अपने नाम क्यों चेंज किया था और आपकी पहले शादी हुई थी उसके बाद फिर ये दूसरी शादी पहली शादी मेरी सन दो में हुई थी चौदह जून को पर वो शादी टिकी नहीं क्योंकि मेरा हस्बैंड ना कुछ करता था ना कुछ ना बच्चों की देखभाल मेरी मम्मी हर महीने हर हफ्ते में जो पैसे भेजती थी मैंने सुसाइड भी अटेंड किया था मतलब लड़ाई मार पीट ज्यादा जब जो जब ऐसी मतलब यही सब था जब मेरी छोटी लड़की छोटी थी मतलब बड़ी छोटी वाली लड़की तब मैं इधर मुंबई में आई मेरी मम्मी मुझे लेके आई मम्मी बोलती है मेरे साथ रहे दो तीन महीने देख के वो लेने आता है कि नहीं आता है पर वहाँ से कोई कॉन्टेक्ट नहीं कोई कुछ नहीं हुआ ना कोई लेने आया तो मम्मी बोलती फिर ख़त्म करो जब कुछ है ही नहीं इसमें तो खत्म करो फिर उसके बाद मैंने फिर नाम चेंज कर दिया था सन दो में अपना अब तो नाम चेंज हुआ लेकिन उसके बाद फेसबुक uh, पे आपकी किसकी पहचान हुई वो अपने बाजू की जो कंट्री है बाजू का जो देश है पाकिस्तान वहाँ से किस से कॉन्टेक्ट हुआ और किस के, क, कैसे ये रहे, कैसे संपर्क हुआ? नाम तो खैर मैंने सन दो हजार पंद्रह में चेंज किया था पर मुझे ऐसा कोई इरादा नहीं था कि मैं पाकिस्तान के कॉन्टेक्ट में आऊंगी या मेरी रिलेशनशिप होगी या मेरी शादी होगी पाकिस्तान में, में मेरा कॉन्टेक्ट फेसबुक से हुआ था सन दो हजार इक्कीस में इक्कीस में इसी मई में हुआ था शायद तो उसके बाद हमारा एक महीने तक फ्रेंडशिप रहा उसके बाद हम लोग रिलेशनशिप में आए जब हमें एक डेढ़ साल हो गया था जब हमें लगा कि हाँ हम शादी करना चाहते हैं उसके बाद हमने अपनी अपनी फैमिलियों से बात की मैंने अपनी मम्मी से बात की उन्होंने अपनी फैमिली से बात की ये जो बातचीत हो रही थी ये फिजिकली हो रही थी मतलब मिल रहे थे या फिर सोशल मीडिया पे बात हो रही हो रही थी या किसी और जरिए से नहीं फेसबुक पे हमारी ऐसी ज्यादा बात नहीं हुई थी पंद्रह बीस दिन हुई थी ज्यादातर हम व्हाट्सएप पे हमारी चैटिंग और ये अपना वीडियो कॉल वॉइस कॉल व्हाट्सएप पे ही हमारी बात हुई है और जब हमारी फैमिली की बात हुई है तो हमने जब शादी की बात की तो आपस की जो दोनों फैमिलियो ने बात की है वो वीडियो कॉल पे वो इस कॉल पे दोनों ने की है तो एक साल तक हमारी फैमिलियों की बात चलती रही है उसके बाद में फिर सन दो में मैंने पासपोर्ट बनवाए अपने, अपने आपने पासपोर्ट बनवाए आप पाकिस्तान जाके आए जो इंक्वायरी हो रही है या फिर जो आरोप हो रहे हैं कि आपने डॉक्यूमेंट जो है वो आपका पासपोर्ट ओरिजिनल है क्या आधार कार्ड ओरिजिनल है क्या ये सब डॉक्यूमेंट जो है पुलिस इंक्वायरी करी आपको पुलिस ने बुलाया गया था जी मुझे पुलिस स्टेशन में बुलाया था और पुलिस स्टेशन में मैंने बताया भी था मेरे सारे पेपर लीगल हैं और क्योंकि बात रही आधार कार्ड की अगर आधार कार्ड का नंबर चेंज कर दो या फोटो चेंज कर दो तो वो अनलीगल हो गया ना मेरा नंबर तो वही है आधार कार्ड का मेरे फिंगरप्रिंट वही है मेरा फोटो भी वही है मैंने सिर्फ अपना नाम चेंज किया था अपना जो रियल मेरा डेट है मैंने वो डलवाया था जब पाकिस्तान में शादी करने के लिए बदला था उसके पहले आपने चेंज किया आ, पाकिस्तान में शादी मेरी अभी चौबीस में हुई है और आधार कार्ड मैंने अपना जो नाम चेंज किया था वो पंद्रह में चेंज किया था तो ये तो सर नौ साल पहले किया हाँ, था अब पाकिस्तान क्या, कैसे गई थी क्या आपने कहाँ पे अप्लाई किया था और पाकिस्तान में कहाँ पे गई थी कहाँ पे रही थी पाकिस्तान जब मेरे पासपोर्ट बन गए थे मेरे बच्चों के तो मैंने वीजा अप्लाई किया था 11 अक्टूबर सन दो में 11 अक्टूबर में मैंने वीजा अप्लाई किया था अपना दिल्ली हाई कमिश्नर पाकिस्तानी एम्बेसी में तो पहली बार तो किसी को देखो वीज़ा मिलता नहीं है क्योंकि पासपोर्ट नहीं होते हैं फिर दो बच्ची भी साथ हैं मैं शादी के लिए जा रही थी तो वो मेरा इंक्वायरी पे डाल दिया और इंक्वायरी आप वीज़े के किसी से भी पूछेंगे तो सात आठ महीने इंक्वायरी के लिए लगते ही हैं तो जब मेरी इंक्वायरी होने के बाद मतलब शादी के लिए तो किसी से मतलब एडवाइस तो कोई ना कोई दे ही देता है तो वो उधर से भी मुझे दिल्ली से एडवाइस दी गई थी ऐसे आपको जाने नहीं देंगे आपको अगर शादी करनी है तो आप ऑनलाइन पहले शादी कर लें तो मैंने शादी की है सन दो हजार चौबीस चौबीस फरवरी को मैंने ऑनलाइन शादी की है हाँ तो मैंने शादी की है उसके बाद मेरे हस्बैंड ने पाकिस्तान में वो जो शादी हमने की है निका रजिस्ट्री वो उन्होंने रजिस्टर करवाया है नादरा में मतलब शादी रजिस्टर करवाई है नादरा में अब आप दिल्ली पाकिस्तान एम्बेसी से मिली सब आपके आपका दावा है कि आपने पूरे लीगल तरीके से सब प्रोसेस कंप्लीट मुझसे जो डॉक्यूमेंट्स मांगे गए थे इधर के पाकिस्तान के मैंने उनको सब दिए सब कुछ दिया और अपना जब मेरा शादी रजिस्ट्री हो गई थी नादरा में मैंने उनको वो भी डॉक्यूमेंट्स लगा के दिए पाकिस्तान में आप कैसे गयी थी और वहाँ पे कहाँ पे रही थी कितने दिन तक यहाँ से मैं अमृतसर गयी अमृतसर मैं यहाँ से निकली दिल्ली से छब्बीस अपना मई में निकली छब्बीस मई को मैं निकली छब्बीस मई को निकल के सत्ताईस मई को मैंने बॉर्डर क्रॉस किया चौबीस फरवरी को वो चौबीस मई को मुझे वीजा मिला उसके बाद सत्ताईस मई बॉर्डर क्रॉस किया उस वक्त की क्या प्रोसेस थी बॉर्डर क्रॉस करने की देखो पहले गेट पे पहले हमारा पासपोर्ट एंट्री होती है वीजा एंट्री होती है पासपोर्ट एंट्री होती है फिर अंदर जाते हैं हम लोग फिर अंदर ऑफिस है बड़ा वहाँ पे हमारे फिंगरप्रिंट हमारा स्कैन होता है वहाँ पे हमारा बॉर्डर ये अपना पासपोर्ट वीजा चेक होता है लेगेज चेक होते हैं अगर सब कुछ डॉक्यूमेंट्स क्लियर होते हैं वीजा क्लियर होता है तो वो लोग दूसरे काउंटर पे छोड़ते हैं वहां पे पोलियो वगैरह पिलाया जाता है उसके बाद तो, फिर हम अंदर दूसरे अंदर जाते दूसरे काउंटर पे जाते हैं फिर वहां पे भी हमारा पासपोर्ट चेक होता है एंट्री लिखी जाती है फिर एक मेन गेट है एंट्री का फिर वहां पे भी एंट्री होती है पासपोर्ट की वीजे की फिर वहां से फिर बस जाती है दो तीन मिनट का रास्ता है फिर मेन गेट पे जहाँ पे इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर है बॉर्डर से कितना कितना समय दूर था जो जो लोकेशन था तो तो वो कहाँ दो तीन मिनट जब बस पहुँचाती है हमें गेट पे वो दो तीन मिनट का रास्ता है वहाँ से आप जहाँ पे पाकिस्तान में गई थी आपके जो हस्बैंड है वो कहाँ पे रहते थे क्या करते वो और वो कितने मतलब कितनी दूरी थी मेरे हस्बैंड तो एपटाबाद में रहते हैं पूरा एड्रेस मेरे फोन में है मुझे इतना अभी इतनी जल्दी याद नहीं हुआ है और मैं रावलपिंडी में मेरे हस्बैंड ये अपना सेरिटन होटल है वहाँ पे जॉब करते थे अभी तो फिलहाल वहाँ पे काम नहीं था छुट्टियाँ थी तो इसके लिए वो दो महीने से घर पे ही हैं तो मेरे साथ रहे फिर मैं कुछ दिन रावलपिंडी में रही फिर वहाँ पे मैंने ऐसी तेरह या चौदह को शायद मैंने वीज़ा अप्लाई किया था बढ़ाने के लिए तो मेरे वीजा मेरे बच्चों का वीजा पड़ा है कम से कम एक साल का दोनों बच्चियों का रही है यहाँ पे ऑनलाइन शादी की थी आप बोली हाँ, तो तो वहाँ पे जाने, जाने के बाद फिर शादी हुई नहीं रिसेप्शन रखा था छोटा सा ही मतलब जो होता है फैमिली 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 फैमिली, फैमिली का हाँ तो आप अकेले गए नहीं मैं और मेरी बच्चिया ही गई थी अभी मेरे फैमिली में किसी का पासपोर्ट नहीं है तो पासपोर्ट ये लोग बनाएंगे तब वहाँ पे आएंगे ना घूमने के लिए अब यहाँ पे आने के बाद यहाँ के थाने, ने आपको बुलाया था क्या इंक्वायरी की किस तरह से उनके जवाब थे सब सवाल थे जो आपने आप, जवाब दिए यहाँ पे आई मैं खैर इंडिया में वापस आई तो एंट्री तो मेरी पक्की तो है कब आई वापस आई मैं सत्रह जुलाई को आई हूँ और मुंबई में इक्कीस जुलाई को आई क्यूँकी टिकट निकालने में टाइम लगता है दो दिन लगती है तो दो दिन में दिल्ली में थी अपना उन्नीस सौ बीस को मैं निकली थी इक्कीस को मोठी बातमी ही ओळख झाल्यानंतर तरुणीनं पाकिस्तान गाठलं अजित मांढरे आपले प्रतिनिधी आपल्यासोबत आहेत अजित पोलिसांनी काय काय चौकशी केली आहे काय काय गोष्टी समोर येत आहेत नूर मक्सूद अली उर्फ सनम खान असं या तरुणीचं नाव आहे तेवीस वर्ष ही तरुण आहे तरुणी आहे ठाण्यातल्या वर्तकनगर इथे राहणारी महिला आहे साधारणपणे चोवीस फेब्रुवारी दोन हजार चोवीस या दिवशी तिनं ऑनलाईन पद्धतीनं पाकिस्तानमधल्या एका मुलाशी लग्न केलं आणि सुरुवातीला त्यांची ओळख झाली सोशल मीडियावरती वर्षभर ते एकमेकांशी बोलत होते व्हिडिओ कॉलद्वारे बोलत होते या दरम्यान या तरुणीनं पाकिस्तानमध्ये जाण्याचा प्रयत्न देखील केला पण भारत आणि पाकिस्तानचे जे संबंध आहेत यामुळे तिला जाता आलं नाही पण नंतर तिनं जो दावा केला की त्यानुसार तिनं सगळे पाकिस्तानी एम्बसी असेल किंवा भारतीय एम्बसी असतील या सगळ्या लोकांनी संपर्क केला त्यानंतर पासपोर्ट काढला व्हिसा काढला तिथलं पाकिस्तानमध्ये देखील तिनं सगळी सगळी डॉक्युमेंट जी प्रक्रिया ती पूर्ण केली आणि साधारणपणे ती तीन तीन चार महिन्यापूर्वी जी आहे ती पाकिस्तानमध्ये गेली एबोटाबाद येथे पाकिस्तानमध्ये या महिलेने तिकडं जाऊन लग्न करून पुन्हा रिसेप्शन केलं आणि बशीर अहमद खान असं त्या तरुणाचं नाव आहे ज्या तरुणाशी पाकिस्तानमध्ये जाऊन जाऊन महिला लग्न केलं लग। त्यानंतर साधारणपणे तीन महिने ही महिला जी आहे ती पाकिस्तान मधल्या रावळपिंडी या भागामध्ये राहिलेली होती तिथून सगळं प्रक्रिया पूर्ण पार पाडल्यानंतर तर या महिलेचं आधीच एक लग्न झालेलं आहे तिला दोन मुलं देखील आहेत आणि या दोन मुलांना घेऊन ती थेट पाकिस्तानामध्ये गेली होती तिथून सगळं झाल्यानंतर सतरा जुलैला याच महिन्यामध्ये ती पुन्हा भारतामध्ये परत आली आणि ठाण्यामध्ये ती राहत्या घरी जी आहे ती तिथं आल्यानंतर या बाबतीमधली पोलिसांना माहिती मिळाली पोलिसांनी तिची तत्काळ चौकशी सुरू केलेली आहे आणि या चौकशी दरम्यान तिच्याशी आपल्याला बोलता आलं त्यावेळेस तिने तिचं म्हणणं जे मांडलेलं आहे कशा पद्धतीनं ती पाकिस्तानला गेली तिची कशी बशीर अहमद खानची ओळख झाली कशा रीतीनं तिनं सगळं प्रक्रिया पूर्ण केली आणि पुन्हा ती भारतामध्ये आलेली आहे तिचं म्हणणं की ती पुन्हा आता परत पाकिस्तानमध्ये जाणार आहे आणि कायमस्वरूपी तिकडे जाऊनच ती राहणार आहे तिथे ती स्थायिक होणार आहे तिच्या दोन्ही मुलांसह तिचा पती जो आहे तिला स्वीकार करण्यास तयार आहेत पण ही पाकिस्तानमध्ये जाऊन आल्यानंतर पोलिसांना या प्रकरणाचा तपास करतात की तिने जे डॉक्युमेंट्स बनवलेत ते खरे आहेत का फक्त लगने लगने इचा, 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 इचा ही फक्त लग्न करता लग्न करण्याकरता गेली होती काही दुसरा काही हिचं दुसरा काय उद्देश होता ही पाकिस्तान परत आलेली त्यामुळे हिच्या हि म्हणजे ही कुठली अशी देशविघातक किंवा देश विरोधी कृत्य करत नाही ना हे सावधगिरी म्हणून पुढे गोष्ट आहे ही आ, अजित आणि तुर्तास धन्यवाद या सगळ्या सविस्तर माहितीबद्दल ही एक्सक्लुझिव्ह बातमी तुम्ही फक्त न्यूज एटीन लोकमत वर पाहू शकता अजित धन्यवाद